शाम के बज रहा है 7। में आई थी 6 बजे, एक राउंड वॉकिंग करके आई हूँ फ्रेंड्स। अभी लेना था मेरे को सब्जी, भैया उधर सब्जी लगाता है। और देखिए इधर कैंटीन है और सूर्या कैंटीन। मैं इतना बारिश में छका गई हूँ, कोई नहीं है आसपास में, देख सकते हैं। और इतना भयानक बारिश हो रहा है फ्रेंड्स, मज़ा भी आ रहा है बारिश में। आप लोग जरूर फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए। लखनऊ का एक बड़ा कैंटीन सूर्या कैंटीन है। बारिश का आवाज़ आ रहा है कि नहीं, पूरा बिजली भी कड़क रहा है फ्रेंड्स। मैं रखती हूँ और ज़रूर आप लोग फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। बाय बाय, राधे राधे, गुड इवनिंग।